નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વાધ્યન પોનો પહેલો પાઠ છે તેરી હે જમીની વાત કરવાના છીએ તો મિત્રો અહીંયા તમારી સામે પહેલાં પાઠનું હિન્દીના પહેલાં પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે આવા જ સોલ્યુશન મેળવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમે મિત્રો સાથે શેર કરો તો મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની स्वाध्यान पोथी नो पाठ छे तेरी है जमी प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर बॉक्स में राइट का निशान कीजिए तो पहलू तेरी है जमी काव्य का प्रकार तो प्रार्थना काव्य जिसम शब्द का अर्थ क्या होता है तो शरीर त्रिजु सबसे बड़ी ताकत वाला कौन है तो भगवान आसमान शब्द का विलोम शब्द कौन सा है तो धरती काव्य में संसार के लिए शब्द तो दुनिया काव्य में ईश्वर प्रति कौन सा भाव व्यक्त हुआ है तो कृतज्ञता सातव वे शब्दांश है जो सार्थक शब्दों से पूर्व जोड़ने पर अर्थ में परिवर्तन ला देता है तो उपसर्ग आठमू मनुष्यता शब्द में प्रयत्न प्रत्यय था पी मामा प्रत्य दस मामा मंदिर त्यार प्रश्न न उत्तर लखलु किसकी कृपा से हमें शरीर और प्राण मिल रहे हमें ईश्वर की कृपा से यह शरीर और प्राण मिले हैं ईश्वर ही हमें सबको संपालता है त्यारछी यह सारा संसार तेरा है ऐसा कवि ने क्यों कहा है ईश्वर ने ही यह सारा संसार पृथ्वी आसमान एवं ब्रह्मांड की रचना की है ईश्वर ही इस संसार में सर्वोपरि है इसीलिए कवि ने यह सारा संसार तेरा है ऐसा कहा प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलू आप भगवान से क्या मांगते हैं हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि भगवान सभी जीव सृष्टि की रक्षा करें और सभी को प्रति अपनी कृपा दृष्टि बीजू तेरी मर्जी है ये मालिक हम इस दुनिया में आए हैं इस पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए इस पंक्ति में कवि ईश्वर से कहना चाहते हैं कि हम ईश्वर तेरी मर्जी से ही हमें यह जीवन मिला है और हमारी रूह भी आपकी देन है हम तुम्हारी मर्जी से इस दुनिया मर्जी से ही इस धरती पर जन्म ले पाए हैं तू बड़ा मेहरबा है ऐसा कवि ने किसे कहा क्यों तू बड़ा मेहरबा ऐसा कवि ने ईश्वर को कहा क्योंकि ईश्वर ने ही सभी को जिस मजा और जन्म दिया है साथ साथ सभी को जीवन में जीवन में लिए खाना पीना एवं प्रकृति तत्व की भेंट भी दी है इसलिए कवि ने ईश्वर को मेहरबा कहा है चौथो इस चित्र की मदद से एक कविता की रचना कीजिए तो चित्र नु है बारिश में बच्चे खुशी से उछलते कूदते रंग बेरंग कपड़े पहने पानी में छप छप करते बारिश की बूंदों से खेलते बारिश का मजा ले खुशियां मनाते गीत नए गाते पांचवों कविता पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो कविता वाचिन प्रश्नों ने जब लिखाना तो पहला प्रश्न जवाब सबसे दिखे परमेश्वर की लीला अद्भुत है तीजो ये धन चौथो कवि ने हमें ध्यान लगाकर क्या देखने के लिए कहा है क्यों कवि ने हमें ध्यान लगाकर हमारे जगह की शुद्ध को देखने के लिए कहा है क्योंकि जग की हर एक बात में आप ईश्वर की चतुराई और शक्ति देख सकते हैं सकेंगे कवि ने किसकी शोभा को अद्भुत कहा है क्यों कवि ने सूर्य चंद्र की शोभा को अद्भुत कहा है क्योंकि सूर्य सभी का जीवन दाता है सभी जीवों को प्रकाश और गर्मी देता है चंद्र की चांदनी भी कुछ दिन बढ़ती है तो कुछ दिन कम होती है इसीलिए इसे अद्भुत कहा है दो पर्यायवाची शब्द लिखिए छठो ईश्वर तो भगवान अने विभो फूल तो पुष्प कुसुम इस कविता में कौन कौन से तत्व समाविष्ट है इस कविता में प्रकृति के कई सारे तत्व की बात की गई है जैसे कि सूर्य चंद्र तारा मंडल मेघ मंडल वर्षा बिजली नदिया झील सरोवर आदि त्यार पी रेखांकित शब्दों का वचन बदल कर वाक्य फिर से लिखिए उसने दरवाजा खोल दिया तो उसने दरवाजे खोल दिए तुम छाता लेकर कहा जा रहे हो तुम छाते लेकर कहा जा रहे हो त्यार पी डालिया झूम रही है चौथो से हम आज पाठशाला नहीं जाएंगे पांचवों से बच्चा प्रार्थना करता है सातवो अपूर्ण काव्य पूर्ण कीजिए तो ज्ञान का सागर है शिक्षा जीवन का आधार है शिक्षा सच्चा मार्ग दिखाती है शिक्षा उज्ज भविष्य को उज्जवल बनाती है शिक्षा नीचे दिए गए शब्दों में उचित उपसर्ग अथवा प्रत्यय जोड़कर नया शब्द बनाइए तो विज्ञान मानवता कुलीन अहिंसा शानदार निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ लिखिए કો આ રીત નો ભાવાર્થ છે હે દુનિયા કે માલિક તુમहारी ઈચ્છા સે હી ઇસ દુનિયા મે હમારા જન્મ હુવા હે તુમहारी કૃપા સે હી હમે ય શરીર ઓર પ્રાણ મિલે હે ત્યાર પછી આ રીત ની પંક્તિ જેનો ભાવાર્થ આપણે અહીં લખેલો છે ત્યાર પછી નિમનલખિત શબ્દો કે શબ્દકોશ કે ક્રમ અનુસાર લીખીએ આવાજ ક્ષમા ખુશી જંગલ સૌ સમાચાર સંઘ શોધ તો મિત્રો આ તો આપણું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વ અધ્યયન પોથીના પહેલાં પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડિયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો